नमस्कार, मैं अलका सिंह। आप देख रहे हैं इंडिया लाइव टीवी न्यूज। इस वक्त की बड़ी खबर। कानपुर नगर मामूली खांसी बुखार होने से युवक की मौत। परिजनों ने डॉक्टर के ऊपर लगाया मौत का आरोप। कानपुर के थाना रायपुरवा क्षेत्र के अंतर्गत डॉक्टर के गुरनानी चेस्ट क्लिनिक से कुछ महीनों 17 मार्च 2022 को एक मामला सामने आ रहा है। परिजन लगा रहे हैं मरीज को गलत दवा देने से हुई है मौत। परिजनों ने बताया, कुछ दिनों से मेरे बेटे रवि कुमार को खांसी बुखार आ रहा था, तो दिनांक 11 मार्च 2022 को नजदीकी डॉक्टर कामेन से रवि को खांसी बुखार की दवा दी। डॉक्टर कामेन ने एक्सरे करवाकर डॉक्टर के गुरनानी के पास भेज दिया। डॉक्टर के गुरनानी ने अपनी 400 फीस व 1000 रुपए की दवा दी। जब पीड़ित की मां ने दवा खिलाई तो रवि की हालत और भी खराब हो गई। पीड़ित की मां ने पूरी घटना को डॉक्टर के गुरनानी को बताया था। डॉक्टर के गुरनानी ने अपनी दी हुई दवा वापस ली और मेडिकल परिचय को भी फाड़ दिया। वह तुरंत उर्सला अस्पताल ले जाने को बोला। उर्सला से डॉक्टर ने मुरारी लाल रेफर कर दिया। दिनांक 17 मार्च 2022 को मेरे पुत्र रवि कुमार की मृत्यु हो गई। पीड़िता लगा रहे उच्च आलाधिकारियों से न्याय की गुहार। दर दर भटक रही है वृद्ध महिला, अभी तक नहीं मिल पा रहा है न्याय। अब देखते हैं योगी सरकार में पीड़ित वृद्ध महिला को न्याय मिलता है या नहीं। कानपुर नगर से संवाददाता मोहित ठाकुर की विशेष रिपोर्ट। आपका कमला देवी कहाँ रहती हैं? दर्शनपुरवा। क्या घटना हो गई है? हमारे लड़के को खांसी और बुखार आ रहा था, तो डॉक्टर हम करविंदर के पास गए। उसकी दवा से हमारा लड़का अच्छा हो गया। फिर उसने दूसरे दिन बुलाया तो के गुरनानी के पास भेज दिया, और उसने के गुरनानी ने ना एक्सरा कराया और ना ही उसकी जांच कराई, और 400 रुपये फीस ले ली, 1000 की दवा दी, और एक दवा 7 बजे खाली पेट बताई, एक 7:30 बजे खाली पेट बताई। उसके बाद हमने उसी तरह खिलाई, उसके डॉक्टर के कहने के अनुसार। और डॉक्टर की दवा से आपके बच्चे को कोई दिक्कत हुई? हाँ, हमारा लड़का हाँफने लगा, तेज से घबराने लगा, उछलने लगा। उसकी तबीयत बहुत बिगड़ गई। जब हम के गुरनानी के पास गए तो उन्होंने हमारी दवाइयों का पर्चा फाड़ के फिर दवाई ले ली और पैसे वापस कर दिए, उर्सला के लिए लिख दिया। इसकी सूचना आपने पुलिस प्रशासन को हाँ, दी दी, थी? कमिश्नर पुलिस को। प्रशासन द्वारा क्या आश्वासन आपको मिला? हमें एक कमिश्नर को दी, एक डीएम को दी। हमें कोई आज तक इंसाफ नहीं मिला। हम दौड़ रहे ऐसे ही। कब से आप दौड़ रही हैं? आज हमें